मॉर्निंग स्टूडेंट। गुड मॉर्निंग मैम। कैसे हो आप सब? अच्छे मैम। माई सेल्फ शाला फारूकी। आज हम करेंगे पेंटिंग। किससे? ये क्या? बबल रैप। इससे हम क्या करेंगे? पेंटिंग करेंगे। ठीक है, इस पे कलर लगाएंगे और फिर ये शीट पे पेस्ट करेंगे। इससे हम फ्लावर्स बनाएंगे, पॉपिट। चलो फिर आज आप करना जैसा बनता होता अच्छा नहीं कलरफुल फ्लावर। प्रेस ऐसे बना के फिर हम इसे कंप्लीट करेंगे। चलो पहले मैं आपको देखती हूँ। अब ऐसे करो, यहाँ पे हम 2-3 बनाएंगे ना, एक साथ अलग अलग कलर की। चलो यहाँ पे ब्रश करना, ऐसे ऐसे दबाना नहीं है, अब आराम से करना है, खराब हो जाएगा फिर वो। पर आपने आगे जाके देखो कितना गंदा कर दिया। ऐसे नीट एंड क्लीन करना है। बस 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 दोबारा नहीं ना रखना वहाँ पे। आपको भी दे रही हूँ तो आपको भी मिलेगा। हाँ जी बेटा शाबाश। ऐसे वो नो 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 बजाना नहीं ऐसे, नो खराब हो जाएगा अभी। और बच्चों ने भी करना है, देखो ध्यान से करना। हनान बजाने का नहीं बोला आपको मैंने। ध्यान से प्रेस करो हनान। पिंक कलर कोई नहीं, आपको भी दूंगी। ध्यान से लगाओ।
बाद में हैंड वॉश कर लेना। ओए बस एक बार बेटा ऐसे प्रेस कर दें, ऐसे ऐसे इसके ऐसे, ठीक है। प्रेस कर लिया ना, आराम से आराम से आराम से उतारो, शाबाश उतारो। ये लो बेटा, ये लगाओ आप यहाँ पे, वेरी गुड। And यहाँ पे हाँ बेटा यहाँ पे लगा लो। जीत गए, अच्छी बात। कोई बात नहीं, बाद में हाथ धो लेना। अब ग्रीन कलर का लगाओगे आप? आपने भी नहीं लगाया ग्रीन कलर का? आराम से ना अनिल, आराम से, शाबाश। बिल्कुल ना चाहिए ग्रीन कलर। और किसने लगाया? शाबाश। ग्रीन लगा ली बेटा आपने? ये कौन सा लगाया? हो गया ना? चलो फिर इसे आराम से उतारो। हो गया, फिर उतारो बेटा। शाबाश। ये हो गया। आपको स्काई ब्लू चाहिए? किसे चाहिए स्काई ब्लू? ये वाला ब्लू बेटा। आपको क्या चाहिए? आपको भी ब्लू चाहिए? आपको कौन सा चाहिए? नॉर्मल बोलो। ब्लैक है, मेरा ब्लैक है। ओए साइलेंट, साइलेंट हो गया बेटा। बेटा वेरी गुड। और किसने लगाना है पिंक? ब्लू वाला। आपको भी ब्लू चाहिए ना? साइलेंट दे रही हूँ आपको। हाँ जी, आराम से आराम से। बेटा बस 3 लगाने हैं, फिर यहाँ पे हम इसके नीचे स्टैम्प बनाएंगे ना। अब बस 3 ही लगाने हैं। मैं इसे सेट कर दूंगी अच्छे से। ब्लैक वाला वहाँ पे पर आपका ब्लैक लगेगा वहाँ पे। ब्लैक नहीं लगेगा, ब्लैक नहीं लगेगा। आपको ब्लैक नहीं लगेगा क्योंकि आप ब्राउन कलर कर लेते हैं। में कलर मिक्स कर लेते हैं ना अलग अलग, तो ये कलर चेंज हो जाता है। जैसे मैंने रेड में व्हाइट मिक्स किया था वो पिंक बन गया था। एक मिनट आपको ब्लैक देखो। खराब हो जाएगा तो सारा। एक मिनट छोड़ो छोड़ो।
हो गया सारे आगे होगा हाँ लास्ट बार क्या बनाना है? फिर आपका खराब हो जाएगा, फिर मत खाना, फिर आपका खराब हो जाएगा। ये तो पकड़ो, दुकान में पंगा कर देगा। एक जगह पे नहीं ना रखा, वो देखो हमारी मिर्चा बनाया। ओ नो, हन्नान साइलेंट। हन्नान साइलेंट। भी टच मत करना। नॉरीन बंद करो। जानना था भैया ने।